हेलो गाइस, वेलकम। मैं मेरी वाइफ के लिए एक बॉट्स ख़रीदा हूँ नॉइस का VS102। फ्रेंड लोगों ने मुझे रिकमेंड किया था, ये अच्छा प्रोडक्ट है बोल के। शायद आप लोग भी इससे सहमत होंगे। बॉट्स VS102 शायद ये पुराना हो गया है मगर अच्छा लुकिंग है। मुझे काफ़ी हद तक अच्छे प्राइस में मिला। 2999 इसका MRP है। ये लगभग 1200 का स्कीम में चल रहा था, मैं इसको उठाया हूँ। वाटर रेजिस्टेंस भी है। देखते हैं। इसका पैकिंग तो बहुत खूबसूरत है, मुझे बोर्ड से भी अच्छा लगा। ट्रूली वायरलेस ईयरफोन, नाइस। गुड पैकिंग। खुल जा सिम सिम। खोलते ही हम लोग को मिलता है बोट्स VS102 का एक मैनुअल बुक, जिसमें बहुत सारे ट्रिक्स, कैसे यूज करना है, कैसे रिचार्ज करना है, बहुत कुछ मेडिसिन के साथ यहाँ पे फीडेड है। काफ़ी इम्पोर्टेंट बुक है। खाली टाइम मिलता है तो मैं इसको रीड कर लूँगा। और आप लोग भी ख़रीदते हैं तो आप लोग को ये मैनुअल बुक मिलते ही हर किसी को मेरा रिक्वेस्ट है, सब इसको रीड कीजिए। कुछ ना कुछ हिडन पार्ट इसमें मिल जाएगा आप लोग को। इसको साइड में रखते हैं। कुछ स्टिकर्स, आजकल बहुत सारी कंपनी ये स्टिकर्स देने लगी है। नॉइज का स्टिकर्स, साउंड दिल का शोर, सॉरी सुनो दिल का शोर, सॉरी गाइस, सुनो दिल का शोर। नॉइस मेकर, ये मुझे अच्छा लगा, बढ़िया बनाया है। ये शायद वारंटी पेपर है 1 ईयर के लिए। अच्छा बनाया है, बारकोड के साथ आता है, काफ़ी गुड लुकिंग है। ब्लैक बॉक्स पैकिंग, देखते हैं अंदर क्या है। वाइट रिंग जैसा ये ऑपोजिट बना के बैठा है। इसमें आता है एक्स्ट्रा एक बॉक्स, जिसमें है आपका, गेस कीजिए क्या होगा। इसमें निकला है जादू। ईयरफोन कंपनियां एडाप्टर नहीं देती है। चलो आप अनबॉक्सिंग करते हैं। नाइस। अरे यार, इसमें चार्ज भी है, आप देख सकते हैं। लाइट खुल जा सिम सिम। ओह नाइस, ये
खुल गया। कितना कूल है आप देख सकते हैं। बहुत गुड लुकिंग प्रोडक्ट है गाइस। काफ़ी हद तक ये कंफर्टेबल होगा, आप देख सकते हैं। नाइस लुकिंग, नाइस। मुझे एप्पल से भी बहुत अच्छा क्वालिटी और पैकिंग लगा। सिर्फ साउंड क्वालिटी देखना है कहाँ तक है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड इसको ख़रीदना है कि नहीं है। फ्लिपकार्ट में अभी ये अवेलेबल है 1299 में, बहुत अच्छी प्राइस में चल रहा है। मैं उसको कुछ कूपन के ज़रिए ख़रीदा हूँ, जो कि मुझे 800 में मिल गया। आप भी ट्राई कीजिए उसको। इस रेंज में शायद इससे बढ़िया प्रोडक्ट कुछ नहीं होगा। बोट खरीदने से अच्छा है कि इसको खरीदिए। बोट भी अच्छा है, ऐसा कुछ नहीं है। अमन गुप्ता का प्रोडक्ट है, वो नाराज़ हो जाएंगे शायद। वो भी अच्छा है, मगर उससे बेहतर ये होगा। थैंक यू गाइस।